वेलकम बैक टू जी अनदर ब्लॉग। आज का ब्लॉग शुरू कर रहा हूँ। संडे है आज। पिछली वीडियो मैंने डाली थी इंजन पे जैसे साफ़ किया था। उस वीडियो में बड़े भाई को कमेंट आए थे कि इंजन के बारे में बताएं कितनी एवरेज देता है, कैसी परफॉर्मेंस है। तो एक बार गाड़ी धुल जाए फिर आपको दिखाता हूँ, इंजन के बारे में सब कुछ बताता हूँ। गाड़ी बहुत गंदी हुई थी, गाड़ी धुल जाए ना फिर मैं आपको बताता हूँ सब कुछ। मिट्टी बहुत जमी हुई थी गाड़ी में। और यार चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो। व्यूज़ आ रहे हैं, सब्सक्राइबर नहीं आ रहे। बस फिर अब गाड़ी धुल जाए। अंदर से ही बहुत गंदी हुई है। डैशबोर्ड देखो, इधर से पता चल रहा होगा कि नहीं। ये बहुत गंदी हुई है गाड़ी। बस धो के फिर आपको बताता हूँ सब कुछ अच्छी तरह साफ़ हो जाए। कल ये लगी थी नीचे से पत्थर पे, रगड़ पड़ गई यार, बचत हो गई थी। बाकी फिर गाड़ी धो के मिलते हूँ आपसे। So don't leave me alone. La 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 la. Don't leave me alone. La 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 la. Don't leave me alone. I know it's reckless, but I don't care. You're dangerously close and I keep going on. You keep me fading, and I don't care. 'Cause I want everything that I've been running from. Every time I fall in the deep, and I can't fight it, I can't fight it. You wreck my mind, I'm losing my sleep. And you know that it's all that I need. So don't leave me alone. बाजार चला गया था इसलिए ब्लॉग नहीं बना सका। अब शुरू कर रहा हूँ। गाड़ी भी धुल गई है, टायर दोबारा गंदे हो गए। बहरहाल गाड़ी की लश कंडीशन हो गई है, देखें अभी ले गया था, टायर दोबारा गंदे हो गए, ऊपर से चमक गई है। आपको इंजन के बारे में बताता हूँ, इसका सारा कौन सा इंजन है, इसमें कब डलवाया था, कितनी कॉस्ट है, एवरेज कितनी देती है, परफॉर्मेंस कैसी है, हॉर्स पावर कितनी है, सब कुछ बताता हूँ आपको। वीडियो एंड तक देखना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो। चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो भी लाइक कर दो। अब आपको दिखाता हूँ। आपको बोनट खोल दे रहा। ये पहले थी 2D, अब इसका इंजन स्वैप किया हुआ है, ऑटोमेटिक है ये 2D। ये इंजन है जी इसका, टोयोटा का VVTi 1NZ-FE 1500 इंजन है अपना इसका, और स्टॉक इंजन है, कोई ट्यून नहीं हुआ। दूसरा इसकी हॉर्स पावर तकरीबन है 120 के 110 120 है, इस तरह की है। और दूसरा इसकी एवरेज की बात करें, एवरेज भी बड़ी अच्छी देती है। शहर में दे देती है तकरीबन 11-12 और लॉन्ग पे 13-14 एवरेज दे देती है। एवरेज बड़ी अच्छी है इसकी। और दूसरा ये इंजन शुक्र अल्लाह का इसने आज तक तंग नहीं किया। ये 2000 हाँ तो यार मैं कहता हूँ कि परफॉर्मेंस भी बड़ी अच्छी है। 2015 में हमने इंजन रखा था ये, शुक्र अल्लाह का आज तक तंग नहीं किया इसने, ना हीटअप होता है ना कोई मसला, कुछ भी नहीं। और इसकी एवरेज भी बता दी है, हॉर्स पावर भी बता दी है। हमें ये इंजन 2015 में पड़ा था 1.25 का, 2015 में, तब का ही इंजन चल रहा है, कोई मसला नहीं है शुक्र अल्लाह का। पिक भी बड़ी अच्छी है इसकी। और ये है ऑटो, मैनुअल नहीं है। मैनुअल भी ज़्यादा भागती है,
और फिर ऑटो भी का भी अपना ही हिसाब है। इसकी भी बड़ी अच्छी पिक है, किस दिन दिखाऊंगा आपको। और दूसरा, और ये इंजन हमने खुद ही अपनी वर्कशॉप में चेंज किया था, कहीं बाहर से नहीं करवाया था। सही तरह अजानें हो रही, मैं अजान हो गई फिर बात करता हूँ। हाँ तो अजानें खत्म हो गई, तो मैं बात कर रहा था हमने इंजन खुद ही डाला था अपनी वर्कशॉप से। और किसी को नहीं पता तो हमारी वर्कशॉप है सेशन कोर्ट लोअर माल यूनिवर्सल मोटर, ये हमने खुद ही चेंज किया था उधर। इसका मैं आपको साउंड भी सुनाता हूँ और स्टार्ट भी दिखाता हूँ। कोई शोर नहीं है स्टार्ट जब करते हैं, सरफ जब मारते हैं। हाँ मैं दिखाता हूँ आपको। स्टार्ट करने लगा। सब कुछ बता दिया मैंने आपको इंजन के बारे में, 1NZ-FE परफॉर्मेंस, एवरेज और कॉस्ट और कब डलवाया था। पिक भी बड़ी अच्छी है और सर्विस बड़ी अच्छी है इसकी। बस यहाँ पे ब्लॉग को एंड करते हैं। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब लाजमी कर देना, वीडियो को आगे शेयर भी ज़रूर करना। अगले ब्लॉग मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।